Hello friends, myself Dr. Varsa Limbani from संस्कृति योगा एंड नेचुरोपैथी अहमदाबाद। आज मैं बताने जा रही हूँ आपको हिचकी के बारे में। हाउ टू कंट्रोल हिचकी को कैसे कंट्रोल किया जाता है और हिचकी कैसे क्या उपाय है उसके लिए वो आज मैं बताने जा रही हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो आइए देखते हैं कि इसमें क्या उपाय होते हैं। आपको हिचकी आ रही है कि अगर मतलब 2-3 घंटे हुए और हिचकी आ रही है तो उसमें करना है कि 4 छोटी इलायची छिलके के साथ में लेनी है, उसको कूट के 500 ग्राम पानी के साथ में मिला लेना है और उसको गर्म करना है। 200 ग्राम पानी रह जाए तब तक उसको उबालना है। फिर उसके बाद उसको जिसको हिचकी आ रही है उसको वो पानी जो है 1 गिलास रह जाएगा, वो गुनगुना पानी ही उसको पिला देना है। तुरंत ही हिचकी बंद हो जाएगी, शीघ्र हिचकी बंद हो जाएगी। जादू के समान प्रभावशाली वो है। उसके बाद आता है कि अगर आपको कहीं घंटों से हिचकी आ रही है, 7-8 घंटे 10 घंटे हो गए तो हिचकी आ रही है, तो उसके लिए है कि आपको जो है प्याज का रस निकालना है, जूस निकालना है और नाक में 2-2 बूंद दोनों साइड डालनी है। अगर आप ये कर लेते हो तो आपका जो कई घंटों से हिचकी आ रही हो तुरंत ही बंद हो जाएगी। उसके बाद आता है कि अगर आपको जो है कहीं दिनों से हिचकी आ रही है, कितने दिनों से और हिचकी मीठी नहीं रही है, तो आपको ऐसा करना है कि चावल को जो है रेगुलर हम जो चावल पकाते हैं वैसे चावल को पका लेना है। उसमें घी मिला के गरम गरम चावल में घी मिलाना है और आपको खाना खाने से पहले 8-10 बाइट जो है वो चावल खाने हैं, घी वाले चावल खाने हैं। आपकी हिचकी जो है तुरंत ही रुक जाएगी। कितने दिनों से भी क्यों ना आ रही हो फिर भी वो तुरंत ही रुक जाएगी। उसके बाद है कि दोनों कानों में दोनों उंगलियां डाल के ऐसे कान को जो है बंद कर लेना है। और उसके बाद आएगा कि आपको जो है अगर बहुत टाइम से हिचकी आ रही है या कुछ भी है, अगर आपको लाइफ टाइम के लिए हिचकी नहीं आने देनी है तो उसके लिए मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो उसमें है कि हर रोज रात को 15 ग्राम कैस्टर ऑयल में आधा चम्मच अजवाइन मिला के खूब चबा के खा लीजिए। उसके ऊपर गर्म पानी पी लीजिए। आपकी हिचकी हमेशा के लिए बंद हो जाएगी। लाइफ टाइम आप जब तक जियोगे तब तक हिचकी नहीं आएगी। आपकी प्रॉब्लम में से, हिचकी की प्रॉब्लम में से आपको छुटकारा मिल जाएगा। उसके बाद आता है कि हिचकी जो है वायु की प्रकोप हमारे बॉडी के अंदर बढ़ जाता है, उसी की वजह से हिचकी आती है। तो एक खास तौर पे सावधानी रखनी है कि वायु बॉडी के अंदर नहीं बढ़े। तो वायु कैसे नहीं बढ़ाया जाए, तो उसके लिए है कि भूख जो आपको लगी है उससे थोड़ा कम खाना है, समय से खाना खा लेना है। जो टाइम खाना खाने का बताया हुआ है वो टाइम पे ही खाना खाना है और टाइम पे आपको खाना जो है वो नहीं खाना है। टाइम से नींद लेनी है, 8-9 घंटे जो नींद लेनी है वो नींद अच्छे से ले लेनी है। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कमेंट करके, और नए वीडियो के साथ में फिर मिलेंगे। थैंक यू।